प्रबल जी आपके लिए प्यार भरी शायरी है। तो चलिए प्रबल जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। हमारी हर खुशी का एहसास तुम्हारा हो, हमारी हर खुशी का एहसास तुम्हारा हो, तुम्हारे हर गम का दर्द हमारा हो, तुम्हारे हर गम का दर्द हमारा हो। मर भी जाए तो कोई गम नहीं लेकिन, मर भी जाए तो कोई गम नहीं लेकिन हमें बस आखिरी वक्त साथ तुम्हारा हो।